Hello my beautifuls, welcome back to my channel. Today is day 17 unboxing with Swappy World. So let's see आज नायका के पार्सल से क्या निकलता है। सबसे पहले ना उनका एक कोई बॉडी लोशन निकला था लव स्ट्रक करके, जो मुझे एज अ फ्री गिफ्ट रिसीव हुआ क्योंकि इस मंथ में मेरा बर्थडे था। देन नेक्स्ट में मुझे एक नायका की अल्ट्रा मैट मिनी लिपस्टिक मिली थी, ये भी फ्री गिफ्ट था क्योंकि नायका की 11th एनिवर्सरी थी एंड द शेड वॉज क्लियोपैट्रा। दिस वॉज द ऑर्डर। मेबलिन का स्काई है वाटरप्रूफ मस्कारा, बहुत ही अच्छा है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, फॉलो फॉर मोर सच वीडियो। बाय।